हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। मेरा नाम है निनाद और आप देख रहे हो मेरा चैनल गेट निनाद। आज हम बहुत ही बेसिक टॉपिक के साथ में ये वीडियो लेकर आए हैं। अगर आप नया पीसी बिल्ड करना चाहते हो या एग्जिस्टिंग पीसी में आपको कुछ मॉडिफिकेशन करना हो और अगर आपको पीसी बनाने का पहले का कोई नॉलेज ना हो तो ये वीडियो आप जरूर देखिए, क्योंकि हम इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप एक अपना पूरा का पूरा पीसी बिल्ड कर सकते हैं। अगर आपको पीसी गेमिंग के लिए बनाना है, अपने ऑफिस के लिए बनाना है या कुछ बेसिक कंप्यूटिंग के लिए बनाना है तो आप अलग अलग कंपोनेंट्स यूज करके आपका पूरा पीसी बिल्ड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको दिखाऊंगा अभी इस वीडियो में कि कैसे हम एक पूरा का पूरा पीसी बिल्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको बेसिक कंपोनेंट के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो क्या लगते हैं कंपोनेंट्स पूरा पीसी बिल्ड करने के लिए? तो सबसे पहले आपको जो चीज सिलेक्ट करनी होती है वो है आपका प्रोसेसर। तो आप प्रोसेसर कौन सा सिलेक्ट करोगे उसके ऊपर आपका कंप्यूटर का स्पीड कितना होगा वो डिपेंड रहेगा। उसमें और भी कई फैक्टर्स है जिसके ऊपर कंप्यूटर की स्पीड डिपेंड रहती है, लेकिन वो हम उसको बाद में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि प्रोसेसर ये पूरा का पूरा मदरबोर्ड है और ये मदरबोर्ड में लगा हुआ है प्रोसेसर। मैं आपको प्रोसेसर निकाल के बताता हूँ। तो ये जो छोटी सी चिप आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये होता है प्रोसेसर। तो ये इंटेल i7 का प्रोसेसर है। ये इंटेल i7 का प्रोसेसर है। वैसे इसमें i3 आता है, i5 आता है और AMD अगर आप जा रहे हो तो AMD में आपको Ryzen प्रोसेसर मिल जाएगा। अभी लेटेस्टली Ryzen 2 लॉन्च हुआ है जो 3700 3800X करके है। तो ये अलग अलग फैमिली है, अलग अलग ब्रांड्स हैं और अलग अलग प्रोसेसर के हिसाब से अलग अलग उनकी स्पीड होती है। i3 की स्पीड कम रहेगी। i3 के नीचे एक और प्रोसेसर आता है ड्यूअल कोर। वो बहुत ही बेसिक कंप्यूटिंग अगर आपको करना है, सिर्फ इंटरनेट एक्सप्लोरर चलाना है या वर्ड एक्सेल में काम करना है तो आप उसको प्रेफर कर सकते हो। लेकिन अगर आपको थोड़ा हैंड फोटोज वीडियोस पे काम करना है तो आप i5 या i7 प्रेफर कीजिए। गेमिंग अगर आपको करना है तो भी मैं आपको i5 या i7 ही सजेस्ट करूंगा। अभी i9 प्रोसेसर भी आ गए हैं, अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो i9 भी यूज कर सकते हो। सेकेंडली AMD में अगर आप जाना चाहते हो तो AMD में भी काफ़ी अच्छी रेंज है प्रोसेसर्स की, जैसे 2200, 2400G, उसके बाद में 2600, 2600X, 2700 और 2700X। ये जो है ये कंज्यूमर रेटेड प्रोसेसर है। इसके ऊपर फिर इनकी सीरीज आती है थ्रेडरिपर की। तो थ्रेडरिपर थोड़े और एक्सपेंसिव प्रोसेसर है, थोड़े हाई एंड प्रोसेसर्स है। तो अगर आपका उतना ज़्यादा कंप्यूटिंग होगा तो आप थ्रेडरिपर प्रोसेसर यूज़ कर सकते हो। और अभी AMD जैसे कि मैंने बताया आपको कि न्यू लॉन्च हुए हैं तो उसके अंदर 3700, 3800 की सीरीज लॉन्च हो चुकी है जो कि अप टू 12 कोर का प्रोसेसर है। तो AMD फर्स्ट टाइम कंज्यूमर ग्रेड में 12 कोर प्रोसेसर दे रहा है। तो ये रही बात प्रोसेसर की। तो सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना पड़ता है ये प्रोसेसर। तो ये प्रोसेसर सिलेक्ट करने के बाद में सेकंड चीज जो आप सिलेक्ट करोगे वो है आपका मदरबोर्ड। तो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ये बेसिक बोर्ड है। ये आसूस का मदरबोर्ड है जिसके अंदर हम प्रोसेसर लगाने वाले हैं। ये जो मदरबोर्ड है ये एक इंटरफेस है आपके प्रोसेसर और मदरबोर्ड में, रैम और मदरबोर्ड में। यानी जो भी कंपोनेंट आप लगाने चाहते हो पीसी में तो वो पूरे के पूरे कंपोनेंट्स कनेक्ट होते हैं मदरबोर्ड को। तो ये हो गया मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड भी आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा एज पर योर प्रोसेसर। अगर आपने AMD का प्रोसेसर लिया है तो आपको AMD के मदरबोर्ड लेना पड़ेगा। अगर आपने इंटेल का प्रोसेसर यूज किया है तो आपको इंटेल सपोर्टेड मदरबोर्ड लेना पड़ेगा। तो काफ़ी ब्रांड्स मदरबोर्ड बनाती हैं जैसे कि आसूस, MSI, गीगाबाइट। तो ये काफ़ी सारी मदरबोर्ड की कंपनीज हैं जो पूरे के पूरे मदरबोर्ड्स बनाती हैं। तो सबसे पहले प्रोसेसर, उसके बाद में मदरबोर्ड। ये दो कंपोनेंट सिलेक्ट हो जाने के बाद में आपको थर्ड कंपोनेंट आता है रैम। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे हाथ में ये रैम की चिप है। तो ये बेसिकली मेमोरी रहती है जो आपको मशीन को स्टार्ट करने में और पूरा का पूरा रन करने में काम में आता है। जो भी डेटा प्रोसेस होता है सबसे पहले रैम में होता है और रैम के थ्रू आपके प्रोसेसर में जाता है और फिर प्रोसेसर उसको प्रोसेस करता है। तो ये रैम काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके कंप्यूटिंग में।
तो ये DDR3, DDR4 ऐसी वेरियस रैम्स आती है। लेटेस्टली जो रैम चल रही है वो है DDR4। अगर आप पुराना पीसी यूज़ करते हो तो उसमें मे बी DDR3 रैम होगी, और उससे भी अगर पुराना होगा तो DDR2 या DDR1 रैम हो सकती है। लेकिन अगर नया बिल्ड करना चाह रहे हो आप, तो आप DDR4 ही रैम लीजिए, वही प्रेफर कीजिए, क्योंकि अभी जो है वो पूरे के पूरे मदरबोर्ड DDR4 के ही आ रहे हैं। तो ये हो गई रैम की बात। तो रैम में आपको अलग अलग ऑप्शंस आते हैं, जैसे कि 8GB, 16GB, 32GB तक के सिंगल मॉड्यूल में अपने पास में रैम अवेलेबल हो चुकी है। तो डिपेंडिंग ऑन आपके मदरबोर्ड में कितने स्लॉट्स है, तो कुछ मदरबोर्ड अगर बेसिक मदरबोर्ड है तो आपको मिनिमम 2 स्लॉट्स मिल जाएंगे उसमें, और थोड़ा बेसिक के ऊपर मिड एंड मदरबोर्ड्स हैं तो आपको 4 स्लॉट मिल जाएंगे। और अगर थ्रेडरिपर जैसे प्रोसेसर है या इंटेल i9 के मदरबोर्ड्स हैं तो फिर उसमें आपको 8 स्लॉट तक के अवेलेबल रहते हैं। तो डिपेंडिंग आप कितना काम करना चाहते हो, आप उस हिसाब से अपना मेमोरी मॉड्यूल सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आपके मदरबोर्ड में 2 ही रैम स्लॉट हैं तो मैं प्रेफर करूंगा कि आप 16GB का मिनिमम मॉड्यूल लगाइए, ताकि नेक्स्ट टाइम अगर आपको अपग्रेड करना रहा तो आपके पास में एक रैम स्लॉट खाली रहेगा, तो आप टोटल 32GB तक के उसमें यूज कर सकते हो। अगर बोर्ड 64GB तक के सपोर्टेड है और आपको 32GB का सिंगल मॉड्यूल लगाना है तो वो भी ऑप्शन आपके लिए खुला है। लेकिन अगर आप 16GB अगर आप लगा रहे हो और 8x2 लगा रहे हो तो आपके पास में कोई रैम स्लॉट खाली नहीं बचेगा। तो नेक्स्ट अपग्रेड अगर जब आपको करना होगा तो आप वो नहीं कर पाओगे। तो आप वो पहले ही सोच समझ के उस हिसाब से रैम का सिलेक्शन कीजिए। तो ये हो गई रैम की बात। बाद में आता है स्टोरेज। अभी पहले स्टोरेज तो हार्ड ड्राइव ही चलती थी, अभी नया प्रोडक्ट आ गया है, दैट इज SSD। तो ये है सॉलिड स्टेट ड्राइव और ये है मेरे पास में हार्ड ड्राइव। तो हार्ड ड्राइव जैसे कि 1TB, 500GB, 1TB, 2TB, 4TB, 6TB, 8TB तक के हार्ड ड्राइव आ रही है। और अपने मार्केट में अभी जो SSDs आ रही हैं, SSD अप टू 2TB तक के इंडिया में अवेलेबल है। तो ये SSD की जो कॉस्टिंग है, तो इसमें आपको ये सिलेक्ट करना है कि हार्ड ड्राइव लगाना है या SSD लगाना है या दोनों लगाना है। अगर आप बहुत डेटा के साथ में काम करते हो, आपके बहुत सारी मूवीज़ है, कुछ सॉन्ग्स है या बहुत सारे फोटोज़ है, तो फिर आप एक नॉर्मल हार्ड ड्राइव लीजिए जिसमें आपको कम प्राइस में ज़्यादा कैपेसिटी मिलेगी बट उतनी स्पीड नहीं मिलेगी। तो स्टोरेज अगर करना है, बैकअप लेना है, तो आप एक नॉर्मल हार्ड ड्राइव यूज़ कीजिए जिसके अंदर आप काफ़ी सारा डेटा आपका स्टोर कर सकते हो। सेकेंड चीज़, आप एक SSD ज़रूर लगाइए, क्योंकि ये आपका लोडिंग टाइम कम करेगा, बूटिंग स्पीड कम करेगा और ओवरऑल परफॉर्मेंस जो आपका PC का मिलेगा वो काफ़ी फास्ट रहेगा। तो एक SSD की जो कैपेसिटीज़ है, तो SSD 128GB, उसके बाद में 256GB, 512GB, 1TB और 2TB तक के आपकी SSD आ जाती है। लेकिन SSD की प्राइसिंग थोड़ी ज़्यादा होती है। ये एक नॉर्मल SSD है जो SATA के साथ में कनेक्ट होती है। अभी M.2 वाली SSD आ गई है जो काफ़ी छोटी होती है। तो M.2 वाली SSD डायरेक्ट मदरबोर्ड में लग जाती है। तो उसमें भी 2 टाइप की SSDs आती है, एक SATA इंटरफेस वाली और दूसरी PCI इंटरफेस वाली। जो PCI इंटरफेस वाली SSDs होती है उसको हम NVMe कहते हैं। तो NVMe SSDs जो है वो उसका जो मैक्सिमम डेटा स्पीड है दैट इज अप टू 32 Gbps। तो वो काफ़ी फास्ट होती है। और जो SATA इंटरफेस वाली SSDs है उनका जो मैक्सिमम स्पीड है दैट इज 6 Gbps। तो यहाँ पे एक आपको मेजर डिफरेंस मिल जाएगा। अगर आप बहुत ही परफॉर्मेंस PC बनाना चाहते हो तो आप NVMe वाली SSD लगाइए, बट ये चेक ज़रूर कीजिए कि आपका मदरबोर्ड NVMe SSD सपोर्ट करता है या नहीं करता है। अगर वो नहीं करेगा NVMe सपोर्ट तो फिर आपका वो SSD काम नहीं करेगी। तो पहले लेने के पहले आप प्लीज़ ज़रूर चेक कर लीजिए कि क्या आपका मदरबोर्ड NVMe SSD सपोर्ट करता है या नहीं करता है। अगर करता है तो ही आप लीजिए, नहीं तो आप नॉर्मल SATA वाली ले सकते हो। या 860, सैमसंग में एक 860 करके आती है जो SATA इंटरफेस के साथ रहती है, जो NVMe नहीं रहती है, बट उसका जो इंटरफेस है दैट इज़ M.2। तो अब मदरबोर्ड में अगर M.2 का स्लॉट है तो आप वो ज़रूर यूज़ कर सकते हो। तो ये अपना बेसिक चीज़ें हो गई हैं। अब इन सब चीज़ों को पावर सप्लाई लगेगा, तो पावर सप्लाई देने के लिए आपको लेना पड़ता है एक SMPS। तो मेरे पास में ये Corsair का VS450 है जो एक बेसिक SMPS है। ये 80+ सर्टिफाइड SMPS है, Corsair की तरफ से 5 years वारंटी के साथ में आता है।
तो आप कोई भी अदर ब्रांड का SMPS सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन SMPS सिलेक्ट करते वक्त आपको क्या ध्यान रखना है कि इसका पावर कितना है, आपको ये कितने वैट देगा, और आप अगर ग्राफिक कार्ड लगा रहे हो तो ग्राफिक कार्ड का कंजम्पशन कितना है। अगर ग्राफिक कार्ड नहीं लगा रहे हो तो ये 450 वैट या 550 वैट का SMPS आपके लिए सफिशिएंट है। लेकिन अगर आप हाई एंड ग्राफिक कार्ड लगा रहे हो जिसको एक्सटर्नल पावर की ज़रूरत है, तो आप ज़रूर चेक कर लीजिए कि इसमें PCI वाला ये जो केबल है दिया हुआ जिससे कि हम अपने ग्राफिक कार्ड को पावर सप्लाई देते हैं वो अवेलेबल है या नहीं है। क्योंकि मार्केट में कुछ लोकल SMPS ऐसे आते हैं जिसमें ये पावर केबल PCI वाला नहीं रहता है, तो फिर आपका जो ग्राफिक कार्ड है वो काम नहीं करेगा। अगर काम किया भी पावर सप्लाई के साथ में नहीं है आपका ग्राफिक कार्ड, लेकिन 1050 जैसा कार्ड अगर आप लगा रहे हो जिसको एक्सटर्नल पावर सप्लाई की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर वो SMPS लोकल है और वो उतना पावर अगर जनरेट नहीं कर सकता है, तो आपकी मशीन रीस्टार्ट करेगी या शट डाउन हो जाएगी। तो ये थे बेसिक कंपोनेंट्स हमारे कंप्यूटर के, और ये पूरे के पूरे कंपोनेंट्स जाते हैं एक कैबिनेट के अंदर। तो कैबिनेट आप बहुत सारी कंपनीज है मार्केट में, तो आपको जैसा भी कैबिनेट पसंद आता है डिपेंडिंग ऑन योर बजट और आपका यूटिलिटी, आप कैबिनेट सिलेक्ट कर सकते हो और ये पूरे के पूरे कंपोनेंट्स उसमें डाल के आपका पूरा पीसी असेंबल कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पूरा डेमोस्ट्रेट करेंगे कि कैसे हम एक पूरा का पूरा पीसी बिल्ड कर सकते हैं। तो ये वीडियो था पूरा बेसिक कंपोनेंट्स का जो कि आपको लगेंगे एक पीसी बिल्ड करने के लिए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूलिएगा, और अगर कुछ क्वेश्चंस हो, कमेंट्स हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए ताकि हमें पता चले कि हमें अगला वीडियो कैसे लाना।